and that gas will be, ठीक है. So ये gas is hydrogen gas. पॉप So साउंड. pop sound. ठीक है. अभी भी सर आग लगी हुई है. साउंड. अभी भी आग लगी हुई है. So ये हाइड्रोजन गैस को आग लगी. अब दूर हो जाया जाए या फिर ये कहीं फट ही ना जाए. ये नहीं बंद हो सकता क्योंकि मैंने ज़्यादा पिछली बार फट गई थी ना मेरी ट्यूब. हाँ. तो दूर रहो इससे क्योंकि ये उछल के आँख पे पड़ सकता है. तो अभी पहुंच जाएगी, ज़्यादा देर नहीं चलने वाला ये. ना इवेंचुअली क्योंकि वो कितनी रिएक्शन चल रहा है उतनी देर हो गई है. बस इतनी क्या देखते हैं फटता उड़ता है कि नहीं वीडियो पे. हो गया.